सी बात है। लेकिन खांसी तो कई चीजों में आ सकती है, जैसे कि कॉमन कफ एंड कोल्ड होता है, सीओपीडी होता है, ब्रोंकाइटिस है या कोई एलर्जी है, खांसी आती है इसमें। कब ये समझा जाए कि अस्थमा की वजह से खांसी आ रही है और डॉक्टर के पास जाना जरूरी है? देखिए, जो नॉर्मल खांसी है, जो सीज़न चेंज होने की वजह से खांसी है और जो अस्थमा की खांसी है, दोनों में कुछ अंतर होता है। जो सीज़न चेंज की वजह से खांसी है, उसमें अमूमन सांस नहीं फूलती है। लेकिन जो अस्थमा वाली खांसी है, उसमें बहुत कम मात्रा में बलगम आता है, लेकिन सांस फूलने का कंपोनेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो और दूसरा ये है कि अगर हम इसको कंफर्म करना चाहते हैं तो हमारे पास एक टेस्ट अवेलेबल है, उसको स्पायरोमीट्री बोलते हैं हम। स्पायरोमीट्री अगर हम करते हैं तो स्पायरोमीट्री करके हम ये तय कर सकते हैं कि हमारे एयरवेज में, मतलब हमारे जो सांस के रास्ते हैं, सांस की नलियां हैं, उनमें ऑब्स्ट्रक्शन है या नहीं है। तो डॉक्टर साहब, इसकी रीडिंग क्या होनी चाहिए? देखिए, जो हमारी एक इसमें होता है फोर्स्ड वाइटल कैपेसिटी, एक बोलते हैं। फोर्स्ड वाइटल कैपेसिटी का मतलब होता है कि हम एक बार में जितना जोर से अपने फेफड़े से हवा निकाल सकते हैं वो मात्रा होती है। और फोर्स्ड वाइटल कैपेसिटी में जो फर्स्ट सेकेंड, जो पहले 1 सेकंड के अंदर की हमारी जो हवा निकलती, उसकी माप एक अलग होती है। इन दोनों का रेशियो जब हम करते हैं तो अगर ये 80% और उससे अबव है तो नॉर्मल है। अगर 60 to 80% है तो नहीं, 80 to 60% है तो मॉडरेट माइल्ड है। 60% तक से नीचे आ रहा है तो फिर वो मॉडरेट और सीवियर में आता है। तो स्पायरोमीट्री करके हम इस बात को समझ सकते हैं कि हमारी अस्थमा के वजह से सांस की नलियों में जो अवरोध का स्तर है वो कैसा है, वो स्पायरोमीट्री से चेक हो जाता है। डॉक्टर साहब, एक कॉलर है।